जो ले ली हलो हलो कह दे हलो हेलो हाँ आवाज आ रही जी। कान में लगाओ आवाज आ रही उधर के कान में लगा आवाज आ हाँ हेलो आ रही हाँ ठीक देखो बुद्धू बना दिया हमने कहाँ के हो हरपुरा कहाँ पड़ा जो बीरो बड़ी बीरों पर यही छतरपुर जिला को अच्छा मोहतरे हैं नाक के तरह तो भाषा आओ तुम्हारी समझ में कौन अपन विदेशी आए राम साधु जी ओ साधु जी बोलो क्या बात है बस आपके हाँ और हमें पता है तुम्हें क्यों बुलाया अच्छा बताओ लोग क्यों बुलाया हमने तुम्हें अरे नहीं नहीं हमें नहीं हमारे हनुमान जी को सब पता हमने तुम्हें इसीलिए बुलाया क्योंकि तुम हमारे ऊपर से गांव में लड़ जाती हो हाँ इसीलिए हमने ये लिखा तुम्हारे जीवन उज्जवल होगा कोई प्रश्न नहीं केवल दर्शन करने आए काम बनते रहे घर की बीमारी की परेशानी दूर रहे ऐसा जानने के लिए आए शिव पूजा करें और जीवन भर जुड़े रहेंगे आशीर्वाद है दुश्मनों पर जो शत्रु लगातार पीछे लगा उनकी बुद्धि खराब हुई है जाओ हम तुम्हें एक कवच दे दे भी और तुम ऐसे ही सुंदरकांड के पाठ करवाओ और अपने गांव में राम नाम कीर्तन यात्रा निकालो और जो मुंह चलाते हैं उन्हें तुम सेम टू यू बोल दिया करो